हेलो गाइस, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हो आप सब? आए हो आप सब ठीक होगे? तो माशाल्लाह से मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। तो मेरे न्यू ब्लॉग में आपका बहुत बहुत स्वागत है गाइस। और अब्दुल हो चुका है नहा धो के रेडी और मैं नहाऊंगी अब, क्योंकि 2-3 दिन से मेरा हेड वॉश नहीं हुआ। तो बाल देखो मेरे कितने रफ़ी से हो रहे हैं और आवाज़ भी माशाल्लाह मेरी बड़ी खूबसूरत हो रही है गाइस। मतलब आवाज़ 2-3 दिन से पता नहीं क्या हो गया, आवाज़ को मेरी आवाज़ ही मतलब ख़राब हो रही है। तो अब मैं सोच रही हूँ कि जल्दी से नहा धो के फ्रेश हो जाते हैं। तो मैं सोच रही हूँ आज आप लोगों को मेकअप का ट्यूटोरियल देती हूँ मैं कि कैसी लग रही हूँ मैं तैयार हो। अब्दुल आप नहा लिए बेटे? तैयार हो नहा धोकर? बताओ क्या खेल रहे हो आप? गाइस ये पता नहीं क्या क्या खेलता रहता है। देखो नहा धो के एकदम फ्रेश है लड़का और मस्त एकदम मस्त हो रहा है। बाबू क्या खेल रहे हो आप? ये खेल रहा है गाइस, ये मशीन के वो निकाल कर खेल रहा है पता नहीं क्या। और यहाँ मैंने लगा दी थी मशीन सुबह, तो अब हमारी मशीन भी कंप्लीट होने वाली है। तो बस इसमें 10 मिनट बचे हैं, सॉरी। तो जल्दी से हमारे कपड़े धुल जाएंगे, फिर फटाफट से मैं नहाऊँ। गाइस आज बन रहे हैं हमारे घर दाल राइस और ये अभी वॉश होंगे, चावल मैं वॉश करके रख दूँगी। और यहाँ जो बना रही है दाल, इसमें काली वाली दाल है तो हम लोगों को वही पसंद है, हम लोग वही खाते हैं। गाइस नहा धो के मैं हो गई हूँ रेडी और मेरा आज का आउटफिट नहीं है। तो मैंने चिकनकारी सूट पहना है और अब्दुल को देख लो गाइस, देखो किस तरीके से झाँक रहा है। और अम्मी कर रही है सिलाई, क्योंकि अम्मी बहुत दिन से सूट मतलब काट कर बैठी थी और उन्हें सिलने का टाइम नहीं मिल रहा था। तो इस वजह से अम्मी ने आज सिलाया और आज मैं भी एक सूट सिलूँगी अपना। मैंने बताया था आपको वीडियो में कि मैं आज करूँगी मेकअप ट्यूटोरियल, लेकिन गाइस आज का कैंसिल करते हैं क्योंकि गर्मी बहुत ज़्यादा हो रही है, मेकअप टिकेगा नहीं बिल्कुल ही। अब भी देखो गाइस मुझे कितने पसीने आ रहे हैं बहुत ज़्यादा। मैं दिखाती हूँ अम्मी कैसे सिलाई। और अम्मी कर रही हैं यहाँ पर सिलाई। तो अम्मी किसका सूट सिल रही हो आप? मैं लुबना का सूट सिल रही हूँ। लुबना का। तो गाइस वो जो बहन आई हुई है बरेली वाली, उसके कपड़े सिले जा रहे हैं क्योंकि वो लोग कह रही, सॉरी गाइस, वो जाने वाली है बहुत जल्दी और फिर इसलिए अम्मी जल्दी जल्दी उसके सूट सिल रही हैं। और अम्मी मेरा भी सूट सिलेंगी, अम्मी सिल देंगी या मैं सिलूँगी खुद। तो फटाफट से देख लो किस तरीके का सूट है ये। लेस हम कल ये वाली लेस लेकर आए थे, बहुत प्यारी लग रही है माशाल्लाह। और हम बहुत सारी वाइट कलर की लाए थे क्योंकि वाइट ना बहुत अच्छा कलेक्शन था उनके पास वाइट का, तो हमने वाइट ज़्यादा खरीदी। गाइस बहुत दिन से मैंने नहीं किया था अपना हेड वॉश, तो आज मैंने किया हेड वॉश क्योंकि हेयर में मेरे काफ़ी ज़्यादा डैंड्रफ और गंदगी हो रही थी। तो मैंने आज हेड वॉश भी किया है, मतलब पूरी। गाइस इसके पास इतने सारे टॉय हैं, लेकिन जब भी हम मार्केट जाते हैं ना इसे तभी मतलब टॉय चाहिए हमेशा। मम्मा गन दिला दो यही मांगता रहता है। तो गाइस फ्राइडे को न्यू मूवी रिलीज़ हो रही है, सैयारा 18 जुलाई को रिलीज़ हो रही है। तो सब जिसने भी इसको ट्रेलर देखा है सब यही बोल रहे हैं कि आशिकी 2 से थोड़ा मतलब रिलेटेड वो मूवी है, थोड़ी मतलब ऐसी है, लव स्टोरी बेस्ट है एकदम, दिल को सब अच्छी बता रहे हैं जिसने भी ट्रेलर देखा है। तो जो भी देखने जाएगा मूवी हमें कमेंट करके ज़रूर बताना और हम गाने गाकर बताएंगे और हम भी जाएंगे ज़रूर वो वाली मूवी देखने। भाई मैं तो गाइस मेरा लंच हो रहा है 5 बजे, क्योंकि गाइस मैं हूँ वेट लॉस पर और मैं कर रही हूँ अपना वेट लॉस। तो मैंने अब खाया है सुबह से खाना, क्योंकि मैंने जो ड्रिंक ली थी उससे मुझे भूख ही नहीं लगी और अब 5 बजे भूख लगी है, तो अब मैं खा रही हूँ खाना। और गाइस मेरे सारे कपड़े धुल गए, धुलने के बाद मैंने लगा दिया अलमारी में। और गाइस आज हो गया मेरे साथ एक पोपट, मैं बताती हूँ आपको क्या हुआ मेरे साथ। तो गाइस पता है आज मैंने जितने भी कपड़े धोए थे ना, मतलब जितने सारे धोए थे, अब्दुल के अपने सारे मैंने एक साथ धो दिए थे। मेरे सारे नए नए कपड़े थे वो सारे मैंने अब्दुल के कपड़ों के साथ डाल दिए। अब्दुल के भी नए नए थे क्योंकि अभी अब कुछ दिन पहले हम एक दावत में गए थे, तो वहाँ से आने के बाद मैंने कपड़े नहीं धोए और आज धोए थे। तो मेरा उसमें एक रेड कलर का सूट था, उस रेड कलर ने जो सबकी मतलब करी है बस। तो उसने पता है गाइस सारे कपड़े अब्दुल की, वाइट पैंट, वाइट शर्ट, वाइट टी शर्ट, कुर्ता पजामा उसका, उसकी टोपी और बहुत सारे कपड़े थे गाइस। मेरे भी मतलब सारे बर्बाद हो गए रेड कलर में। अगर किसी के पास इसका वो है सोल्यूशन तो मुझे बताएं ज़रूर कि वो दाग कैसे हटेंगे। एक तो ये गला मेरी वो कर रहा है, पता नहीं दिमाग ख़राब हो गया इस गले से मेरा। मैंने गोलगप्पे क्यों खाए पता नहीं, समझ में नहीं आता मेरे। तो गाइस प्लीज़ बताना मुझे कि वो दाग कैसे हटेंगे, प्लीज़ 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 मेरी हेल्प करो। गाइस मैं सोच रही थी कि आज हम लोग जाएंगे बाहर डिनर करने। तो देखो आंधी तूफान आ गया, मतलब अल्लाह भी नहीं चाहता कि आज हम बाहर जाएं और मन इतना हो रहा है गाइस चिकन टिक्का खाने का। मैं सोच रही थी चिकन टिक्का ही खाऊंगी। और गाइस मैं एक बात बताना चाह रही थी तुम्हें, देखो मेरी ये बेबी हेयर आ रहे हैं ना भाई, इसमें मैं ऐसे लगती हूँ एकदम चुड़ैल की तरह। सोया मैं सोच रही हूँ कटवा लूँ या गंजी हो जाऊँ। तो आप लोग कमेंट करके बताना एक गंजी हो जाऊँ या फिर
छोटे छोटे से बाल करा लूँ, या फिर मुझे अपने हेयर पे स्मूदिंग करानी चाहिए, या फिर कैरेटीन या कोई कलर करवा लूँ। मतलब मेरा हेयर बिल्कुल भी अच्छे नहीं लगता, मुझे बिल्कुल भी नहीं अच्छे लगते गाइस। तो अब्दुल तुम बताओ, मुझे कुछ करवाना चाहिए बेटे? क्या क्या मामा गाइस मुझसे जोया कह रही है इतनी देर से, चाय बना लो चाय बना लो चाय बना लो। भाई खाली चाय मुझे तो अच्छी लगती नहीं है बिल्कुल भी। तो मैं जोया से कह रही हूँ अगर चाय के साथ कुछ होता खाने के लिए तो हम चाय बना भी लेते। ऐसे देखो ये मुझे पुच्ची देता रहता है गंदा। तो गाइस मतलब चाय आप लोग ज़रूर बताना कि खाली चाय अच्छी लगती है, चाय के साथ कुछ खाना अच्छा लगता है। भाई मुझे तो जब तक चाय के साथ कुछ हो ना तो मुझे तो अच्छी नहीं लगती खाली चाय। तो भाई मैं सोच रही हूँ कुछ अच्छा सा जोया बना लेती, जैसे पराठे वराठे। और भाई इतने दिन से तो मेरा गला है ही नहीं चाय, तो भाई इसको चाय पापे खाना। ये तो हर वक्त चाय पापे खाता है, सोचता है कि जैसे सुबह हो रही है तो बस चाय पापे चाहिए इसे। मैं तो सोच रही थी कि मतलब कुछ गोलगप्पे वगैरह चलो घर पे ही मंगा लेते हैं, क्योंकि छोटी वाली बहन बाहर गई भी, आज उसको ऑफ है, लेकिन वो भी अभी तक नहीं आई, पता नहीं कहाँ जाके मर रही है। और उससे कुछ खिला दो ना तो किलस जाती है एकदम सूखड़ी। अब्दुल खेल रहा है अपनी बाइक से, ये बाइक दी थी इसको अम्मी ने इसके बर्थडे पर, तो ये इस पर खेलता रहता है। इस पर गाइस पता है एक चीज़ है, इस पर मैं भी बैठ जाती हूँ, अम्मी जोया सब बैठ जाते हैं, तो ये टूटती नहीं है माशाल्लाह से, इतनी मजबूत गाड़ी है बहुत ज़्यादा। अब्दुल घूम रहे हो तुम इस पर? कैसा लगता है तुम्हें इस पर? अच्छा। तो भाई देखो इसमें ये सॉन्ग भी चला के दिखा रहा है आप लोगों को कि इसमें सॉन्ग भी चलता है। तो माशाल्लाह से बहुत प्यारी गाड़ी है, मैंने बहुत अच्छी दी थी और ये इसी पे खेलता रहता है, इसकी फेवरेट है। ये देखो इसके ड्रामे देखो भाई, मेरे तो समझ में नहीं आता इस लड़के का ड्रामा, पता नहीं क्या चाहता है। देखो लग गई चोट, कहाँ लगी है? पैर में। देखो भाई चोट लगने के बाद भी हंसता है ये लड़का, बहुत बेशरम हो रहा है ये, बहुत बेशरम। देखो ये ऐसा करता है, फिर इसको नज़र लग जाती है, फिर सब लोग बोलते हैं मुझसे क्या आप अपने लड़के को ऐसे दिखाते हो वैसे दिखाते हो, तो इसको नज़र लग जाती है। गाइस मैं क्या करूँ, मैं जब भी व्लॉगिंग करती हूँ ना, मतलब जब भी शूट करने बैठूँगी तो ये लड़का आ जाता है ज़रूर मेरे व्लॉग में। गाइस फाइनली हमारी चाय तैयार है, जोया मतलब चाय बनाई लाई, और ये मट्ठियाँ भी हमने मंगा ली थी क्योंकि खाली चाय तो मुझसे पी नहीं जाती, इसलिए मट्ठियाँ मंगा ली थी हमने किसी से। और ये देखो अब्दुल का आउटफिट। अब्दुल पीछे हो बेटे, पीछे हो पीछे, अरे और पीछे हो जाए उधर बेवकूफ़। तो गाइस देखो अब्दुल और हम लोग जा रहे हैं सब लोग बाहर डिनर करने, क्योंकि मैंने आप लोगों को बताया था कि आज हम बाहर डिनर करेंगे। तो अब्दुल हो गया है रेडी, बस इसके मैं जो है बाल काट दूँगी, थोड़े से अच्छे लगेंगे। और इसके जूते भी देख लो गाइस, जूते देखो कितने प्यारे हैं इसके। तो कहाँ जा रहे हो खाना खाने? ये खाना खाने जा रहे हैं, चलो गाइस जल्दी से मिलते हैं। बुरखा ओढ़ के फटाफट, बुरखा ओढ़ कर हम हो गए हैं रेडी, हम जा रहे हैं चिकन टिक्का खाने बाहर। और अम्मी भी तैयार हो गई हैं, अम्मी को देखो ऐसा लग रहा है शादी में जा रही है कहीं। तो ये जल्दी से नहा धो के फटाफट रेडी हो गई, इन्होंने कहा चलो जल्दी से मैं भी चलती हूँ साथ में। तो अम्मी का आउटफिट है, अम्मी ने भी आज चिकनकारी का सूट पहना है, अम्मी दिखाओ पीछे हो। गाइस देखो अम्मी का भी कितना प्यारा सूट है, अम्मी का पर्पल है, मेरा ब्लैक है, मेरे पास तो काफ़ी सारे हैं 6-7 सूट। तो अब देखो अम्मी का सूट। तो कुछ कहोगी तुम, चिकन टिक्का खाने जा रही हो? हाँ खाना खाने जा रहे हैं, जाफराबाद जा रहे हैं हम खाना खाने, वहीं का खाना हमें अच्छा लगता है। तो गाइस मैं यहाँ जाके दिखाऊंगी आपको कौन सा रेस्टोरेंट है वो। तो गाइस हम जा रहे हैं फाइनली खाना खाने, और ये देखो ये दोनों रिक्शे में बैठ गई हैं और अम्मी मैं अब्दुल हम इस साइड बैठे हैं। तो फटाफट से चलते हैं गाइस। और फिर हम पहुंच गए रेस्टोरेंट में, और रेस्टोरेंट में हम लोग बैठे यहाँ वेट कर रहे थे अपने रायता और सैलिड का। तो गाइस हम आए हैं यहाँ पर शहनशाह के यहाँ पर, जो कि जाफराबाद में एक्स ताज के बराबर में है। एक्स ताज का खाना भी इतना अच्छा नहीं लगता, यहाँ का खाना बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और मज़ेदार होता है। अभी जब खाना आ जाएगा हम आपको दिखाएंगे। हमने चिकन टिक्का मंगाया है और साथ में बटर वाले नान मंगाए हैं, तो हम आपको दिखाते हैं। फिर आ गया हमारा रायता, सलाद और चटनी तो नहीं दी थी इन्होंने खैर, और यहाँ पे सब हम लोग एंजॉय कर रहे थे। अभी हम रायता सलाद खा रहे थे क्योंकि ये शुरू में अच्छा लगता है। फिर आ गया हमारा चिकन टिक्का और क्या कहते हैं इसको गाइस, सॉरी, वो बटर में भीगे हुए नान। वाह क्या टेस्ट लग रहे थे, ऐसे तोड़े हमने, एकदम मज़ा आ गया। खूब टूट कर हमने आज खाना खाया, और अब्दुल भी माशाल्लाह से खा रहा था रिफा के हाथ से, जल्दी खाया हमने। अब्दुल भी वेट कर रहा था मम्मा मुझे भी खिलाओ, एक बाइट मुझे भी खिलाओ, तो उसको रिफा खिला रही थी, उसको मैंने ध्यान ही नहीं दिया कि मुझे उसको भी खिला रहे हैं। बस गाइस मैं खा रही थी क्योंकि बहुत ज़्यादा भूख लग रही थी, हम लोग बहुत लेट हो गए थे वहाँ जाते जाते। रास्ते में हमें ट्रैफिक मिला बहुत सारा,
फटाफट से हमने खाना खाया क्योंकि खाना इतना लजीज हो रहा था, बहुत मज़े का लग रहा था। और यहाँ पर लास्ट में हमने खाना खा लिया। और ये देखो कौन बचा, ये मोटी कितना खाती है पता नहीं, इतनी देर तक खाएगा इसने, मतलब सारा फिनिश हो गया तब भी ये खा रही थी, बस खाती रही खा खा के इतनी मोटी हो रही है गाइस, किसी को बताना मत। ये लड़की बहुत खाती है, बहुत चालू लड़की है ये, इसे कितना ही खिला लो उतना खाती रहती है, बहुत चालू है ये। और ये इनका पूरा रेस्टोरेंट था, तो रेस्टोरेंट काफ़ी गाइज हम लोग आ गए हैं घर पे, खाना वाना हमने खा लिया था, माशाल्लाह से बहुत पेट भर गया एकदम। हमने चिकन टिक्का तोड़ दिया एकदम ऐसे पहले गाइज, मतलब जैसे हमने जन्मों से खाना ही नहीं खाया हो। और माशाल्लाह से सारी प्लेटें साफ़ कर आए हम तो गाइज, इसे देखो कितनी हंसी आ रही है। ये भी माशाल्लाह से खूब सारा चिकन टिक्का खा के आया। बेटा कैसा लगा था आपको टेस्ट में? अच्छा, भाई इसे तो बहुत अच्छा लगा था। और गाइज पता है इतना मज़ेदार चिकन टिक्का हो रहा था, ऐसा लग रहा था मतलब 2-3 दिन का पेट हमने आज ही भर लिया। तो बस आज के लिए इतना ही काफ़ी था, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में गाइज। अभी तक आप लोग कमेंट लाइक शेयर ज़रूर कर देना, सब्सक्राइब भी कर लेना। और हम मिलते हैं आपसे कल। अल्लाह हाफिज़, बाय टिल्टन, बाय बाय।